नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है उमंग ज़िंदगी में। दोस्तों, आज फिर मैं एक ऐसी कहानी लेकर आई हूँ जो आपको ये बतलाएगी कि दुनिया सिर्फ तमाशा देखने के लिए है, लेकिन आपको अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए कि आप कोई भी काम कर सकते हैं अपनी मेहनत से। दोस्तों, बहुत से ऐसे लोग होते हैं कि जब हम कुछ काम करते हैं तो हमें पीछे से ताना मारते हैं, हमारी टांग खींचते हैं कि तुम ये नहीं कर पाओगे, तुमसे ये नहीं होगा। और कभी कभी हम उनकी बातों पे आके अपने काम से पीछे हट जाते हैं। दोस्तों, ऐसे लोगों से बिल्कुल दूर रहें, क्योंकि ये आपको कामयाब होते हुए नहीं देख सकते, इसलिए बार बार आपको पीछे खींचते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि आप मेहनत कर रहे हैं और आप आगे बढ़ेंगे। बस वह किसी भी जरिए से आपको उस जगह से पीछे हटाना चाहते हैं। उसी के ऊपर ये छोटी सी कहानी है, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। दोस्तों, एक घर में आग लग जाती है और उस घर के लोग वहां से जल्दी जल्दी भागने की कोशिश करते हैं। उस घर में एक चिड़िया रहती है, वह अपने चोंच में पानी ला लाकर उस आग को बुझाना चाहती है। बार बार अपनी चोंच में पानी लाती है और बार बार उस आग में डालती है। वहीं पर एक कौवा रहता है और वह देखकर कहता है कि अरे पगली, तेरे इतने से पानी लाने में क्या ये आग बुझ जाएगी? तो वह चिड़िया कहती है कि ये आग तो नहीं बुझेगी, लेकिन जब जब इस आग का जिक्र होगा तो इससे बुझाने वालों में मेरी गिनती होगी और तमाशा देखने वाले में तेरी गिनती होगी। दोस्तों, इसी तरह जिंदगी में भी बहुत से ऐसे लोग रहते हैं जो तमाशा देखते हैं। हम असफल हो रहे हैं, हम सफल हो रहे हैं, बाहर से बैठ के वह तमाशा देखते हैं और किसी भी प्रकार का मजाक बनाते रहते हैं। ऐसे लोगों से आप बिल्कुल दूर रहें, उनकी बातों पे बिल्कुल ना आए। अगर आप मेहनत करेंगे तो आप कामयाब जरूर होंगे और एक ना एक दिन जो आपकी टांग पीछे से खींचते हैं, उन्हें इसका भरपूर एहसास होगा। उम्मीद करती हूँ दोस्तों, ये कहानी आपको पसंद आई होगी। इस कहानी के जरिए मैं सिर्फ यही बताना चाहती थी कि मेहनत हम करेंगे तो सफलता हमें मिलेगी। इसके बावजूद भी बहुत लोग ऐसे होते हैं जो हमें हर वक्त ये एहसास दिलाते हैं कि हम कोई भी काम नहीं कर सकते, पीछे से हमारी टांग खींचते रहते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग, तो ऐसे लोगों को आप दूर रखें। मिलती उसी तरह अगली कथा कहानी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।